Yes, good morning to all. Can you hear me? Yes, sir. Okay. So in the last lecture, we have started last topic, chemical equilibrium. And in that we have seen that is an important beat, that is equilibrium constant. That is how equilibrium constant is calculated. Now the next part of this topic is Gibbs free energy. Gibbs free energy. As this Gibbs free energy is also we have studied in thermodynamics second. We also obtained that is a expression for change in Gibbs free energy. So I will repeat in again short or Gibbs free energy change. The network obtained from a system at constant temperature and pressure is known as Gibbs free energy. It is available energy to do useful work. So Gibbs free energy is that is denoted by delta G. So minus delta G is equal to net work, that is equal to W minus P into delta V. Now, as you know, Gibbs free energy can be defined as Gibbs free energy is denoted by capital G, and it is given as G is equal to H minus TS, as we have seen in thermodynamic second. So it is a state function and depends upon initial and final state of the system. That is, Gibbs free energy is a state function and it is depends upon that is initial and final state of the system. So Gibbs energy, Gibbs free energy is given as G is equal to H minus TH, TS, where G is Gibbs free energy, H is enthalpy, T is temperature, and S is entropy of the system. We call this as equation number one. Next. Now we calculate this Gibbs free energy and in initial and final state. Yes. So nazar aa rahi hai next slide nazar aa rahi na? Yes. Yes, sir. Okay. Now this Gibbs free energy in initial state, as you know, that is for initial state we can write that is a prefix one, and for final state we can write prefix that is the two. Now for initial state we can write G1 is equal to H1 minus T1 S1. This is equation number two. And for final state we can write G2 is equal to H2 minus T2 S2. This is Gibbs free energy in initial state, equation two. And this equation three is Gibbs free energy in final state. So many time we have seen thermodynamic second mein hua, isliye main thoda sa fast lunga ise. Delta G kis tarah se malum karenge? Delta G is equal to G2 minus G1. Understand, that is change in Gibbs free energy. Therefore, delta G is equal to put the values of G2 and G1. G2 or G1 ki values equation 2 or 3 se is equation mein rakhiye. What is the value of G2? G2 ki value hai H2 minus T2S2 minus. What is the value of G1? Minus G in bracket H1 minus T1S1. Now expansion of this bracket that is H2 minus H1. H2 or H1 ke jo terms hai, ek jagah lijiye. Therefore delta G is equal to H2 minus H1. Ye H2 और ये माइनस एच वन, फिर रहा क्या माइनस टी टू एस टू, ये माइनस टी टू एस टू, और ये माइनस क्या होगा प्लस होगा, माइनस माइनस बिकम प्लस, प्लस टी वन एस वन. अब देखिए एच टू माइनस एच वन क्या लिख सकते इसके जगह हम, एच टू मीन्स व्हाट एंथैल्पी चेंज इन, एच टू मीन्स एंथैल्पी दैट इज एंथैल्पी इन फाइनल स्टेट, और एच वन एंथैल्पी इन इनिशियल स्टेट. सो व्हाट वी कैन राइट दिस इंस्टेड ऑफ एच टू माइनस एच वन, दैट इज द डेल्टा एच. Therefore, delta G is equal to delta H minus T2S2 plus
T1S1. Remaining two quantities are as it is. Next. Now for isothermal process, you know that is for isothermal process, that is temperature remains constant. Temperature constant hota hai, that is T2 is equal to T1 is equal to T. यानी ऊपर की इक्वेशन में, ये इक्वेशन में देखिए, ये इक्वेशन में जहां पे T2 है वहां पे T रखेंगे बिकॉज प्रोसेस इज आइसोथर्मल, और जहां पे T1 है वहां पर भी T रखेंगे बिकॉज फॉर आइसोथर्मल प्रोसेस T2 is equal to T1 is equal to T. Therefore, ये इक्वेशन क्या होगा, देखिए पहला इक्वेशन जो अबो इक्वेशन क्या है, अबो इक्वेशन इज दैट इज डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस T2 की जगह क्या रखेंगे आप, T रखेंगे TS2 प्लस, और T1 के जगह भी आप T रखेंगे फॉर आइसोथर्मल प्रोसेस इनटू S1, उसी को हम आगे लिखे हैं, देखिए यहां पर देयरफॉर डेल्टा G इज इक्वल टू डेल्टा H माइनस TS2 T इनटू S2 प्लस T इनटू S1, देयरफॉर डेल्टा G इज इक्वल टू डेल्टा H माइनस, अब ये दोनों में कॉमन क्या है, देखिए TS2 माइनस TS1 व्हाट इज कॉमन, T is common, so we can take T outside the bracket. So bracket में क्या रहेगा? That is minus T we have taken the common, minus T लिए है, और bracket में क्या रहेगा? फिर S2 minus S1, क्योंकि plus S1 है, ये minus और ये minus भी बाद में plus होगा, इसलिए हमने क्या किया है? Minus T we have taken the common, minus T. अब this S2 minus S1 के जगह क्या ले सकते हैं आप? फिर again डेल्टा एस करेक्ट, ये हुआ है आपका एस, देयरफॉर डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा एच माइनस टी इनटू डेल्टा एस, एंड दिस इज द दैट इज अ चेंज इन गिब्स फ्री एनर्जी, इक्वेशन 4 इज कॉल्ड एस, दैट इज फ्री एनर्जी चेंज फॉर एनी प्रोसेस इज अ फंक्शन डिपेंडिंग अपॉन इनिशियल एंड फाइनल स्टेट ऑफ द सिस्टम ओनली, इट विल बी अ डेफिनेट क्वांटिटी एट एनी गिवन टेंपरेचर एंड प्रेशर, द नेगेटिव वैल्यू ऑफ फ्री एनर्जी चेंज for a process does not necessarily mean that the process will take place, it only indicate that the process can occur provided necessary condition are set up. So this is regarding the Gibbs free energy. Now again we have seen in thermodynamics second, that is the free energy change can be given as the free energy change equation humne thermodynamics second mein kiya, ek martaba temperature constant aur ek martaba jo hai प्रेशर कांस्टेंट लेके किए थे, देयरफॉर डीजी इज इक्वल टू वीडीपी माइनस एसडीटी, फ्री एनर्जी चेन कैन बी गिवन एज डीजी इज इक्वल टू वी इनटू डीपी माइनस एस इनटू डीटी, राइट, कांस्टेंट टेंपरेचर, कांस्टेंट टेंपरेचर पे क्या होगा, डीटी इज इक्वल टू 0 होगा, डीटी इज इक्वल टू 0, तो ऊपर की इक्वेशन में क्या करेंगे, जहां पे डीटी है वहां पे 0 रखेंगे, तो कौन सी क्वांटिटी 0 होगी, सेकंड क्वांटिटी, ये भी हुआ है हमारे थर्मोडायनेमिक सेकंड में, वही पार्ट रिपीट हो रहा है, that is at constant temperature dt is equal to 0, therefore dg is equal to kya hoga, ye 0 hoga, s into dt 0 hoga because dt is equal to 0, to kya hoga, therefore dg is equal to v into dp, v into dp, we call this as equation number 5, isko hum equation number 5 bolenge. Now integrating this equation 5, integrating equation 5 ka integration karna hai, and what are the limits, लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, डीजी है, तो इसके लिमिट्स क्या होंगे, G1 टू G2, G1 इज द इनिशियल फ्री एनर्जी, गिब्स फ्री एनर्जी, एंड G2 इज द फाइनल गिब्स, एंड यहां पे ये क्या होंगे, दैट इज V इनटू डीपी, दैट इज विद एट कॉन, दैट इज विद रिस्पेक्ट टू P है ये, तो उसके जो लिमिट्स हैं P1 टू P2 होंगे, देयरफॉर इंटीग्रेशन ऑफ 5 क्या होगा, इक्वेशन 5 क्या होगा, इंटीग्रेटिंग of dg between the limits g1 to g2 from left hand side and right hand side, integration from p1 to p2 v into dp. Now what is ideal gas equation for n mole, tell me, pv is equal to nrt, correct, so pv is equal to nrt, kyunki isme v hai, dekhi yahan pe v hai, to ideal gas equation par se aapko v ki value malum karna hai, aur wo v ki value yahan pe equation 6 mein rakhna hai. So for ideal gas equation, for n, ideal gas equation for n mole is PV is equal to nRT. This is the ideal gas equation. Ab is par se V kya hoga phir? Therefore V is equal to nRT divided by ye jo P hai, niche jayega, denominator mein jayega, cross multiplication mein. Therefore V is equal to nRT upon P. Ab dekhiye, ye jo V ki value hai,
v किसके बराबर है, nRT upon p। तो यहाँ पे रखेंगे आप, इक्वेशन हमने सिक्स कॉल किया है, इसको हमने सिक्स कॉल किया है। देखिए यहाँ पे क्या है, v रिमेनिंग पार्ट एज इट इज रहेगा, और यहाँ पे हमने क्या किया है, आइडियल गैस इक्वेशन से v की कीमत मालूम की है। v है कैलकुलेटेड द वैल्यू ऑफ v फ्रॉम आइडियल गैस इक्वेशन फॉर n मोल, एंड इट इज v की वैल्यू क्या है, v इज इक्वल टू nRT upon p। सो इक्वेशन सिक्स बिकम, इक्वेशन सिक्स में रखिए खाली v की वैल्यू रखना है, रिमेनिंग पार्ट इज एज इट इज। देयरफॉर इंटीग्रेशन g1 टू g2 ऑफ dg इज इक्वल टू इंटीग्रेशन nRT upon p into dp and limits are p1 to p2। यानी v की वैल्यू हमने यहाँ पे रखे, बाकी एज इट इज। देखिए v की वैल्यू जो मैं रेड पॉइंटर से बता रहा हूँ, दैट इज nRT upon p, ये ऊपर से हमने लिखे हैं। It is equation number 7. Now this is integration and this is derivative. So what is integration of dg? Yes, dg ka integration kya hoga? D means derivative. Understand our integration. Aur jab derivative aur integration ek jagah aate hain to kya hota hai? Cancel. Cancel hote hain. So kya rahega? Phir khali g rahega. Isse pehle bhi bataya thermodynamic second mein dekhe hum. Therefore g aur uske limits kya honge? G1 to g2. G1 to g2 is equal to, अब देखिए इसमें कौन सा, अब लेफ्ट राइट हैंड साइड का इंटीग्रेशन लेना है। n क्या है, नंबर ऑफ मोल, कांस्टेंट है, और जो कांस्टेंट होता है इसको हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन के बाहर लेते हैं। r क्या है, गैस कांस्टेंट, ये भी इसको हम बाहर लेंगे। ये प्रोसेस आइसोथर्मल है, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो हम इसको इंटीग्रेशन के बाहर लेंगे। सो nRT ये क्या करेंगे, हम कांस्टेंट है तो कांस्टेंट टर्म्स शुड बी टेकन आउटसाइड द इंटीग्रेशन। nRT हमने जो कांस्टेंट इंटीग्रेशन के बाहर लिए, इंटीग्रेशन में क्या रहेगा फिर, वन अपॉन पी और इंटीग्रेशन पी वन टू इंटू डी पी। अंडरस्टैंड, ये समझ में आएगा। इक्वेशन एट, इक्वेशन सेवन से इक्वेशन एट लिए हमने क्या किए हैं, यहाँ तो लेफ्ट हैंड साइड में हमने इंटीग्रेशन ऑफ डी जी लिए, क्योंकि इंटीग्रेशन ऑफ डी जी, डी इज डेरिवेटिव एंड इंटीग्रेशन, व्हेन दे कम दैट इज दे कैंसल, ओनली जी रिमेन्स। इसके जो लिमिट्स हैं जी वन टू, nRT इंटीग्रेशन के बाहर लिए बिकॉज दे आर कॉन्स्टेंट एंड इंटीग्रेशन आर लिमिट्स आर पी वन टू पी टू वन अपॉन पी इन टू डी। नाउ अब इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन पी लेना है, व्हाट इज इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन पी, ये हुआ है हमारा क्या, इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन एक्स इन टू डी एक्स क्या है, वन अपॉन एक्स बोर्ड में इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन एक्स इन टू डी एक्स क्या रहेगा, स्टैंडर्ड डेरिवेटिव नहीं बोल रहा हूँ, इंटीग्रेशन बोल रहा हूँ, एक्स का वन अपॉन पी बोल रहा हूँ, लॉग रहेगा, लॉग एक्स रहेगा, रिमेम्बर इंटीग्रेशन में क्या बोल रहा हूँ, इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन एक्स इंटू डी एक्स, एक लॉग एक्स रहेगा। तो यहाँ पे क्या है, वन अपॉन पी है, वन अपॉन लॉग पी, करेक्ट। तो ये रिमेंबर दैट, थर्मोडायनेमिक फर्स्ट में भी देखे हैं हमने, सेकंड में भी देखे हैं कि इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन एक्स इनटू डी एक्स इज ln और log, ln ये भी हमने बताया पहले आपको कि ln इट इज ए फॉर्म ऑफ log, और ln को अगर log में कन्वर्ट करना है तो कितने से मल्टीप्लाई करते हैं हम, व्हेन वी हैव टू कन्वर्ट ln इनटू log कितने से मल्टीप्लाई करते, 2.303 से, है याद आपको, थर्मोडायनेमिक फर्स्ट में हुआ है हमारा। ln को अगर log में कन्वर्ट करना है तो 2.303 से मल्टीप्लाई करते हैं, अंडरस्टैंड। सो देयरफॉर अब इक्वेशन 8, ये लेफ्ट हैंड साइड में g है, अपर लिमिट दैट इज g2 टू g1। नाउ पुट, यहाँ पे थोड़ा सा रॉन्ग हो गया, देखिए ऊपर g2 चाहिए और नीचे g1 चाहिए, पहले अपर लिमिट रखते हैं तो g2 माइनस g1, अंडरस्टैंड, यार टाइपिंग में रॉन्ग हुआ है, g2 टू g1 है तो g1 टू g2 चाहिए, यहाँ पर है बराबर इक्वेशन 7 में, लेकिन इक्वेशन 8 में थोड़ा सा रॉन्ग हो गए, यहाँ पे g2 के जगह g1 चाहिए और g1 के जगह g2, अंडरस्टैंड। देयरफॉर g2 माइनस g1 इज इक्वल टू nRT, nRT कांस्टेंट, और 1 अपॉन p का इंटीग्रेशन क्या है, ln p, ln इट इज ए फॉर्म ऑफ लॉगरिथम्स, ln p, और इसके लिमिट्स क्या होंगे, p1 टू p2। देयरफॉर g2 माइनस g1 इसको किस तरह से लिखेंगे, डेल्टा g, चेंज इन गिब्स फ्री एनर्जी, देयरफॉर डेल्टा g इज इक्वल टू nRT। अब पुट अपर लिमिट ln p2, अपर क्या है, p2 है, ln p2 माइनस लोअर लिमिट p1 है, ln p1, और therefore delta g is equal to nRT
in square bracket ln p2 minus ln p1. अब log m minus n का formula क्या है बता सकते हैं क्या? Log m minus log n. ये भी होगा. Log m raise log m upon n. Yes correct. Log m upon s to n. Log m upon n. तो यहाँ पे m के जगह p2 है और n के जगह p1 है. इसे तो कैसा लिखेंगे हम? Delta g is equal to nRT ln p2 divided by p1 या p2 by p1. Understand? So this is the final equation, that is delta g is equal to nRT ln of p2 upon p1, because log m minus log n is equal to log of m divided by n. This formula we have used here. So this is the Gibbs free energy. देखिए thermodynamic second में जो part था वही part यहाँ पे repeat हुआ है. Understand? Now next an important part is free energy and equilibrium constant. Free energy and equilibrium constant, or it is also called as thermodynamic derivation of law of mass action. Agar theoretical exam hota to ye hamesha question aata ki 10 mark ke liye obtain that is a equilibrium constant or thermodynamic, explain thermodynamic derivation of law of mass action, or that is a obtain equation for equilibrium constant by using law of mass action. 10 मार्क क्वेश्चन हमेशा आता, लेकिन अभी आपके एग्जाम ऑब्जेक्टिव है तो इसमें खाली इक्वेशंस कुछ पूछ सकते हैं, इसमें साथ थ्योरेटिकल तो पार्ट नहीं आएगा 10 मार्क्स के लिए. 2 मार्क के लिए क्वेश्चन आ सकते हैं, हम देखेंगे बाद में विच क्वेश्चंस मे बी आस्क्ड इन द एग्जामिनेशन. सो फ्री एनर्जी एंड इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट और थर्मोडायनेमिक डेरिवेशन ऑफ लॉ ऑफ मास एक्शन. थोड़ा सा इक्वेशन ज्यादा है, इसमें आपको थोड़ा अटेंशन देना है, पर हार्ड इक्वेशन है. कंसिडर द जनरल रिएक्शन ऑफ द टाइप. Consider the general reaction of the type small a into capital A plus small b into capital B. Reversible, it gives small c into capital C. Small d into capital D. Okay, so a reversible reaction humne consider kiya hai. We have considered a reversible reaction. Okay, so let concentration of species is given as concentration of A, concentration of B, concentration of C and concentration of D. यानी square bracket में A, B, C, D क्या denote करते हैं? ये denote करता है कि concentration of B. आपके mic किसी का unmute है, mute कीजिए, नहीं तो मैं कर देता हूँ यहाँ से. Okay, कर दिए. So let the concentration of species is given as concentration of A, concentration of B, concentration of C and concentration of D. The free energies of various substances at temperature T are denoted by mu A, mu B, mu C and mu D. And mu A kya hai? Free energy hai. A ki free energy. Mu B, B ki free energy. Mu C, C ki free energy. And mu D, D ki free energy at constant temperature. Now, the free energy for multi-component system. Multi means many. The free energy for multi-component system can be given as. So free energy for multi-component system can be free energy capital G is equal to N1 nu1 plus N2 nu2 plus N3 nu3 plus dash dash. So this is the free energy for multi-component system where N1, N2, N3, etc. are moles of various component. N1, N2, N3 are the moles of various component. Okay, therefore g of product means free energy of product kya hai, dekhi equation products kya hai, c and d are the product, remember c and d with coefficient small c with coefficient small d. Capital c ka coefficient small c hai aur capital d ka coefficient small d hai. Capital a ka coefficient small a hai, capital b ka small b hai. To product kya hai, se product c or d, c or d. रिएक्टेंट क्या है, ए एंड बी, उसी को लिख रहे. देखिए यहाँ पे जी ऑफ प्रोडक्ट इज इक्वल टू दैट इज अ स्मॉल सी इनटू म्यूसी, स्मॉल सी इनटू म्यूसी प्लस स्मॉल डी इनटू म्यू डी प्लस डैश डैश. डैश डैश क्यों लिखे, क्योंकि मल्टी कॉम्पोनेंट, मेनी मेनी कॉम्पोनेंट, इसलिए हमने डैश डैश लिखी. दिस इज द जी ऑफ प्रोडक्ट. नाउ जी ऑफ रिएक्टेंट क्या होगा, रिएक्टेंट क्या है, इसमें ए और बी है, स्मॉल ए इंटू म्यू ए प्लस स्मॉल बी इंटू म्यू बी प्लस डैश डैश. सो दिस इज द दैट इज
G of product C cap A small c into mu c plus small d into mu d plus dash dash, because C and D are the capital C and D are the product. And G of reactant small a into mu a plus small b into mu b plus dash dash. Now, अब इसका change मालूम करना है, change in Gibbs free energy. Change किस किस तरह से मालूम करते हैं? G of product minus G of reactant. Yeah, therefore delta G is equal to G of product. G means energy, free energy of product minus free energy of reactant. Free energy of product minus free energy of reactant. Therefore delta G is equal to, put the values. G of product क्या है ये product की value देखिए. C into mu c. अब देखिए यहाँ से equation थोड़े से complicated equations आएंगे यहाँ से. C into mu c. ये complicated means थोड़े बड़े equation रहने से थोड़ा आपको ये हो confusion होगा. C into mu c plus mu into mu d. D into mu d plus dash dash. यानी G of product की जो equation है ऊपर वो equation यहाँ पे रखी हमने. This minus, ये minus का minus. अब G of reactant. What is the value of G of reactant? A into mu a. A into mu a plus b into mu b plus dash dash. So we have put the values of, that is free energy of product minus free energy of reactant. Now we expansion karenge is bracket ka. Solve karenge se. But the chemical potential can be given as, chemical potential can be given as nu is equal to mu naught plus RT ln a. Nu ka formula kya hai? Ye aapko yaad hi rakhna padega. Nu is equal to mu naught plus RT. ln a, where mu naught is equal to chemical potential in standard state, chemical potential in standard state. Therefore ab dekhiye jahan pe nu hai, nu kiske barabar hai, dekhiye equation mein yahan pe nu hai, mu c hai, to uski value kya hogi, mu c ki value kya hogi equation ka istemal kar, nu kiske barabar hai, mu naught plus rt ln a. dekhiye ye step yahan pe important hai. Therefore delta g is equal to ये इक्वेशन क्या है, देखिए ये है इक्वेशन क्या है, c into new c. अब new c किसके बराबर है, लेकिन new किसके बराबर है, खाली new, यहाँ पे सबने suffix new c लिए हैं, तो यहाँ पे देखिए new किसके बराबर है, mu naught plus rt ln a. तो mu c क्या होगा यहाँ पे, mu c यहाँ पे suffix में क्या लगाएंगे, c लगाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे भी c लगाएंगे mu naught की जगह, और rt ln a c. समझ में आ रहा है कि देखिए ये इंपॉर्टेंट, यहाँ पे थोड़ी सी डिफिकल्ट या कॉम्प्लिकेटेड है, बाकी ना ये नहीं है, ये स्टेप आपके समझ में आ गई, ये दो स्टेप तो बाकी रिमेन इज नो प्रॉब्लम. ओके ये देखिए, आई विल रिपीट अगेन, दैट इज दिस स्टेप. सो डेल्टा जी इज इक्वल टू जी ऑफ प्रोडक्ट माइनस जी ऑफ रिएक्टर. जी ऑफ प्रोडक्ट की वैल्यू पर दी हुई है, सी इंटू म्यू सी प्लस डी इंटू म्यू डी, वी हैव पुट द वैल्यूज. नाउ जी ऑफ रिएक्टेंट ऑल्सो वी हैव रिटन हियर. लेकिन क्या है नेक्स्ट, केमिकल पोटेंशियल न्यू का फॉर्मूला क्या है, न्यू किसके बराबर है, न्यू इज इक्वल टू म्यू नॉट प्लस आरटी एलएन ए, आरटी एलएन ए. नाउ अगर ये इक्वेशन को वन के फॉर्म में लिखना है तो कैसा लिखेंगे बताइए, ये जो न्यू का इक्वेशन है वन के फॉर्म में लिखना है, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि वो आगे की इक्वेशन किस तरह से लिखे. वन के फॉर्म में लिखना है तो क्या होगा, हर जगह वन आएगा, कहाँ का आएगा, न्यू वन आएगा, म्यू नॉट वन आएगा, और आर यहाँ पे कहाँ आएगा बताइए, वन आर टी एल एन में कहाँ पे वन आएगा, के बाद आएगा, यानी आपके समझ में आ रहा है. अब यहाँ पे भी सी, सी यहाँ पे एक मरतबा सी लेना है, एक मरतबा डी लेना है, एक मरतबा ए लेना है, और एक मरतबा बी लेना है. तो ये यहाँ पे जो मेन स्टेप है यही है, तो दिस इज द वैल्यू ऑफ मी. बट यहाँ हमारे पास क्या है, म्यू सी, देखिए म्यू सी है, म्यू डी है, देन म्यू ए है, और म्यू बी है, तो चार है, वन वन टू थ्री फोर सपोज, और वन सी है सपोज, टू क्या है डी है, थ्री क्या है ए है, और फोर जो है बी है. सो वही इस्तेमाल करके हम यहाँ पे यूज करेंगे. देयरफॉर डेल्टा जी, अब डेल्टा जी क्या है, पहले यहाँ पे सी इंटू म्यू सी है, सी इंटू म्यू सी, देखिए यहाँ पे सी एज इट इज लिखा मैंने. अब म्यू सी को कैसा लिखेंगे आप, देखिए यहाँ पे सी लेना पड़ेगा आपको, म्यू नॉट सी प्लस आर टी एल एन ए सी. समझ में आया क्या, बोलिए, फिर आगे बढ़ेंगे हमने, तो आई विल रिपीट अगेन. आया सर. ओके अब क्या है, उसके बाद क्या है, यहाँ पर देखिए डी इंटू म्यू डी, म्यू इंटू डी डी, तो क्या होगा फिर यहाँ पर, डी इंटू म्यू डी है, तो म्यू डी की जगह ये इक्वेशन में क्या करेंगे, सब जगह डी लेंगे, देखिए
यहाँ पे राइट हैंड साइड में म्यू म्यू नॉट डी म्यू नॉट डी प्लस आर टी एल एन ए के बाद क्या आएगा बताइए ए के बाद डी डी आए करेक्ट यहाँ पे डी ले लिया प्लस डैश डैश तो ये रखे आपने प्रोडक्ट की वैल्यूज अब माइनस माइनस क्या है देखिए माइनस ये है अब क्या रखना है बोलिए माइनस ए इंटू ये देखिए ए क्यों रही हमने स्मॉल ए तो पहले से ही है और न्यू ए ये न्यू किसके बराबर है इसके बराबर है तो क्या होगा ए इंटू म्यू नॉट ए प्लस आर टी एल एन और क्या आगे क्या आएगा ए के आगे यस कैपिटल कैपिटल ए करेक्ट ये डिफरेंस देखिए ए ए है दोनों भी ए ही है लेकिन ये एल एन ए यानी जो लॉक के साथ का एल एन है और ये जो सफिक्स में जो हमने ए लिए हैं इसलिए यहाँ पे सफिक्स में ए आ रहा है प्लस अब भी आएगा आगे लास्ट वन प्लस बी इंटू म्यू नॉट बी प्लस आर टी एल एन ए ये तो वही है खाली सफिक्स में क्या लिया हमने कैपिटल बी प्लस डैश डैश अंडरस्टैंड तो ये स्टेप यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है अगर समझ में आ गए तो वेरी गुड दैट इज इट इज समवॉट डिफिकल्ट बट मैथ्स वाले बहुत इजीली इसको समझ सकते हैं अब इसका एक्सपांशन करना है देखिए अब क्या करना है ये सी से इसको मल्टी ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करना है ये डी को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना है ये ए को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना है और बी को इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई करना है अंडरस्टैंड अब देखिए पहले देयरफॉर डेल्टा जी इज इक्वल टू मैंने रेट से बताया यहाँ पे आपको ये सी से मल्टीप्लाई करो पहले इसको सी से म्यू नॉट सी तो क्या होगा सी इन टू म्यू नॉट सी ओके आर आई के संबंध में देखिए सी इन टू म्यू नॉट सी प्लस प्लस अब क्या करेंगे ये पहले ये टर्म लेंगे म्यू नॉट के टर्म लेंगे पहले सी इंटू म्यू नॉट सी अब ये लीजिए डी से मल्टीप्लाई कीजिए डी इंटू म्यू नॉट डी प्लस डैश डैश ये स्टेप समझ में आएगी पहले जो रेड रेड कलर में जो पहली ब्रैकेट है समझ में आ गई बताइए यहाँ पर जो रेड पॉइंटर से बता रहा हूं मैं यस आई विल रिपीट अगेन ओके Therefore, delta G is equal to, अब इसका expansion करना है expansion. मैंने पहले क्या करेंगे C से इसको multiply करेंगे C into mu C. ये देखिए मैं जो red pointer से बता रहा C into mu C. ये C into mu C. मैंने क्या कर रहे हैं हम C और D के term पहले ले रहे और बाद में और A और B के Understand? ये C into mu not C plus D into mu not D. ये plus dash dash. अब A से multi. ये जो part है देखिए अभी ये part रह गया ये हम बाद में लिखेंगे आप बोलेंगे खाली सी से पहले टर्म को ही मल्टीप्लाई की इसको भी मल्टीप्लाई करना है लेकिन आर के जब आर टी के जब टर्म एक साथ लिखना है इसलिए हम इसको बाद में लिख रहे हैं ठीक है अब ए से मल्टीप्लाई करेंगे ए से तो क्या होगा ये माइनस का माइनस ये दिस माइनस तो माइनस ए इन टू म्यू नॉट ए देखिए ए से इसको मल्टीप्लाई ए से मल्टीप्लाई करें ए इन टू म्यू नॉट ए आगे क्या आएगा बताइए प्लस किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा मैं रेड पॉइंटर बता रहा हूं यहां पर b इंटू मी नॉट b प्लस डैश डैश अंडरस्टैंड यानी यहां पे क्या किया हमने c से देखिए c से इसको मल्टीप्लाई किए मी नॉट c यहां पे लिखे फिर d से इसको मल्टीप्लाई किए यहां पे लिखे माइनस a से मल्टीप्लाई किए यहां पे लिखे और फिर जो है ये b से मल्टीप्लाई किए यहां पे प्लस डैश डैश अब रहा क्या देखिए अब ये आर टी की टर्म रह गए हर इसमें ये रह गई ये रह गई ये रहेगी और ये लेकिन इसको फिर से सी से मल्टीप्लाई करना है अंडरस्टैंड तो प्लस प्लस सी देखिए आर अब देखिए इसमें ये आर टी एल एन ए सी आर टी एल एन ए डी आर टी एल एन ए ए आर टी एल एन ए बी ये चारों में कॉमन क्या है बताइए पहले कॉमन आर टी एस आर टी कॉमन लिया हमने तो और आसानी होगी आपको लिखने के लिए तो पहले क्या करना है देखिए सी से इसको मल्टीप्लाई करना है आर टी तो कॉमन निकाले आपने रहा क्या सी इंटू एल एन ए सी देखिए ये पहला ही समझ बाकी के वही है पूरे ये पहली स्टेप समझ में आने की देखिए सी से क्या किया इसको मल्टीप्लाई किए ये टर्म आर टी एल एन ए सी को आर टी तो कॉमन लिया हमने फिर रहा क्या सी इंटू एल एन ए सी सी इंटू एल एन ए सी देखिए फिर क्या करना है बी को इससे मल्टीप्लाई करना है आर टी कॉमन लिया आपने क्या रहेगा डी इंटू एल एन ए डी प्लस माइनस आर टी तो कॉमन लिया आपने आर टी अब क्या आएगा बोलिए ए से इसको मल्टीप्लाई करना है ए इंटू एल एन ए ए ये ए से इसको मल्टीप्लाई करना है ए इंटू एल एन ए ए और फिर बाद में क्या करना है बी से इसको मल्टीप्लाई करना है बी इंटू एल एन ए बी
ln AB, okay, plus dash dash. ठीक है, ये लिखिए आपने B into ln AB plus dash dash. Therefore delta G. अब देखिए ये जो C into mu naught C plus D into mu naught D plus dash dash minus ये क्या है, किसकी एनर्जी है, ये C into mu naught C plus D into mu naught D. इतनी प्रोडक्ट की है, प्रोडक्ट की है, और A into mu naught A plus B into mu naught रिएक्टेंट, प्रोडक्ट माइनस रिएक्टेंट, उसकी जगह क्या लिख सकते हैं आप डेल्टा, क्योंकि नॉट है डेल्टा जी नॉट, ये प्रोडक्ट की है और ये रिएक्टेंट की है, तो हम लिख सकते हैं डेल्टा जी नॉट. ठीक है, अब देखिए ये दोनों क्वांटिटी में अगेन विच इज कॉमन, ये पहली ब्रैकेट जो ब्लैक से लिखा हुआ है आर टी और माइनस आर टी ए ब्रैकेट, अगेन हियर आर टी इज कॉमन, ये आर टी कॉमन लिया आपने, ये दो ब्रैकेट में, ये तो लिख दिया आपने, ये जो रेट से लिखा हुआ है उसके जगह आपने डेल्टा जी नॉट लिख दिया, बिकॉज इट इज द गिव्स फ्री एनर्जी इन ऑफ प्रोडक्ट एंड गिव्स फ्री एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट इन केमिकल पोटेंशियल फॉर्म. देयरफॉर डेल्टा जी इज इक्वल टू डेल्टा जी नॉट प्लस आर टी. अब यहाँ रहा क्या, देखिए और एक फॉर्मूला यूज कर रहे, एम इन टू लॉग ए, ए इन टू लॉग एम क्या होगा, एम ए इन टू लॉग एम कैसा लिखते हैं उसे, जनरल पूछ रहा हूं मैं, ए इंटू लॉग एम आगे लॉग एम आगे बोलिए, अपॉन में लिखते सर, अपॉन में नहीं, रेस टू पावर में आएगा, ए इंटू लॉग एम है फर्ज कीजिए, तो जो ए कोएफिशिएंट में वो पावर में जाता है, कुव्वत में जाता है उसके, अंडरस्टैंड, याद रखिए दैट इज ए इंटू लॉग एम है, तो लॉग एम रेस टू ए आएगा, लॉग ये बेसिक फॉर्मूला है मैथ्स का, यानी जो जरीब में होता है लॉग के पहले अगर जरीब है तो वो उसके पावर में जाएगा, लॉग का जो भी लॉग है, यानी ए इंटू लॉग एम है तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, लॉग एम रेस टू ए. यहाँ पे देखिए लॉग के पहले सी है, लॉग के पहले डी है, लॉग के पहले ए है और लॉग के पहले बी है, तो ये सब क्या होंगे, रिमेनिंग पार्ट ln ac as it is रहेगा, ln ad as it is रहेगा, ln aa as it is रहेगा, ln ab as it is रहेगा, खाली जो इसके कोएफिशिएंट है, ln के जो कोएफिशिएंट है वो पावर में जाएंगे, ये लिख के देखिए हमने डेल्टा, देयरफॉर डेल्टा g इज इक्वल टू डेल्टा g नॉट प्लस rt rt a ln ac रेस्ट टू c पावर में लिखे हमने, ln ad रेस्ट टू d माइनस ln aa रेस्ट टू a ln ab रेस्ट टू b, देयरफॉर डेल्टा g इज इक्वल टू डेल्टा g नॉट प्लस, अब देखिए RT, ये दो RT लिखे, log m माइनस m कैसा लिखेंगे, log m माइनस n, log m by m उसी को यहाँ पे लिख रहे, देखिए m by n AC raise to C log के फॉर्म, AC raise to C into AD raise to D divided by AA raise to A into AB raise to B and this is the ये जो ln of AC raise to C into AD raise to B divided by AA raise to A into AB raise to B, this is a, that is constant and we replace this constant by another constant K, इसको हम क्या करेंगे, constant है, दूसरे constant से replace करेंगे, that is K से, therefore delta G is equal to delta G naught RT ln K, where K is known as equilibrium constant, where K is known as equilibrium constant. Since for a system in equilibrium at constant temperature and pressure, the free energy change delta G is equal to zero. Delta G की value zero होगी, तो equation क्या होगा? देखिए इसमें क्या कीजिए, delta G zero रखिए, previous equation. Delta G is equal to zero. ये delta G जो violet color में लिखा हुआ equation है, यहाँ पे zero रखो तो क्या होगा? Delta G naught की value क्या होगी? देखिए, therefore delta G naught is delta minus RT, ये क्या होगा? देखिए ये जीरो रखना है तो ये आएगा, ये या ये इक्वेशन में रखिए रेट में, जीरो इज इक्वल टू डेल्टा जी नॉट प्लस आर टी एल एन के, देयरफॉर डेल्टा जी नॉट ये जो उधर चल जाएगा माइनस होगा, ये आर टी एल एन क्या माइनस होगा, वही देखिए डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू आर टी माइनस आर टी एल एन ए सी रेस टू सी, इसके जगह हम क्या करेंगे, ये कॉन्स्टेंट है तो के रखेंगे, देयरफॉर डेल्टा जी नॉट इज इक्वल टू माइनस आर टी एल एन के. दिस इक्विलिब्रियम शोज दैट द डिक्रीज in the standard free energy of a reaction is the measure of the magnitude of the equilibrium constant. It also indicate how far the reaction will go and how the
constituents will be related with equilibrium. So this is the expression for equilibrium constant using law of mass action. हमेशा क्वेश्चन आपको 10 मार्क के लिए आता है, देखिए इसमें के obtain expression for equilibrium constant by using law of mass action. तो थोड़ा सा ये पार्ट यहाँ पे थोड़ा समझ कर लिखना है. रिमेनिंग इज सिंपल, बाकी का पार्ट इजी है. थोड़ा इसमें इक्वेशंस ज्यादा है, थोड़ा इसको आप इट इज इजी. खाली एक मतलब आपके समझ में आ गया कि म्यू इज इक्वल टू म्यू नॉट प्लस आरटी एलएनए और लॉग को किस तरह से आप यहाँ पे रीअरेंज कर रहे हैं, व्हाट कॉमन किस तरह से आप निकाल रहे वो देख के आपको लिखना है. सो दिस इज अबाउट दैट इज अ फ्री एनर्जी एंड इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. सो दिस इज द इक्विलिब्रियम कॉन्स्टेंट. सो ओनली टू और विदिन टू और थ्री दो पीरियड में या तीन पीरियड में हमारा ये टॉपिक कंप्लीट होगा. सो आई हैव गिवन द लिंक फॉर टेस्ट. टेस्ट दिए कि आपने थर्मोडायनेमिक्स सेकंड पर, इट इज कंपल्सरी. देखिए उसका रिकॉर्ड कॉलेज में जा रहा है, याद रखिए आप. ऑनलाइन टेस्ट है yes, तो आपके प्रैक्टिकल के मार्क वगैरह वो टेस्ट में आपने टेस्ट दिए या नहीं दिए उसके बेसिस पे मार्क वगैरह आगे का जो परफॉर्मेंस है आपका ये डिसाइड किया जाता है. तो टेस्ट दीजिए आप. अंडरस्टैंड, लिंक भेजी है मैंने और एमसीक्यूज मैंने थर्मोडायनेमिक सेकंड के और एमसीक्यू तो तीनों टॉपिक के भेजे हैं. मैं और एक मरतबा रीसेंड करूंगा उसे ये टॉपिक होने के बाद. तो एमसीक्यूज की तैयारी अच्छी तरह से कीजिए आप. आपका टाइम टेबल भी सेंड किए हैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप में. 8 तारीख से एग्जाम है आपके, 8 फरवरी से. जी सर. ओके, कुछ प्रॉब्लम है तो पूछिए, अदरवाइज. सर हाँ बोलिए. ट्यूटोरियल सबमिट करना है कॉलेज को. अभी तो लिख के आप रखो, अभी कुछ नोटिस नहीं है हमको. ये हालात की वजह से हो सकता है ऐसा सुन रहे, 1 तारीख से ऑफलाइन शुरू हो गया ऐसा. वैसे 8 से एग्जाम ही है आपके, लिख के आपके पास. सर कॉलेज में, जी बोलिए. कॉलेज में ट्यूटोरियल आई क्या सर? अभी कुछ आइडिया नहीं है, अभी वो हालात ऐसा देने लेने में पूरा कांटेक्ट होता ना, इसलिए अभी तो नहीं दे रहे शायद. ये बीमारी की वजह से कैसा है. कॉलेज में तो है ट्यूटोरियल, मगर दे रहे या दे रहे पूछना पड़ेगा कॉलेज में. कॉलेज में प्रिंट होके आ गए हैं और रिकॉर्ड बुक भी आ गए हैं. आपको जो जेरोक्स मिलती ना वहां पे ले सकते आप, नेक मोहम्मद जो है वहां से लेके जा रहे हैं हमने लिए. हाँ वहाँ, और आप ऑफिस में अगर गए तो पूछ लो कि ट्यूटोरियल दे रहे का, आपकी रिसिप्ट लेके जाओ, एडमिशन रिसिप्ट. ऐसा खास तौर से मत जाओ, अगर गए इत्तेफाक से तो देख लो दे रहे क्या. सर एग्जाम ऑफलाइन है ना फिर? नहीं नहीं ऑफलाइन नहीं, ऑनलाइन है. ऑफलाइन कहाँ का होगा, ऑनलाइन एग्जाम है, ऑफलाइन नहीं. कॉलेज स्टार्ट हुए तो? नहीं कॉलेज स्टार्ट तो खाली दूसरे कामों के लिए स्टार्ट होंगे ना पूरे. अभी हमको 3 दिन ही कॉलेज जाना है, अभी 1 तारीख से मतलब पूरे हमारे लिए है ऑफलाइन. आपका सिलेबस तो ऑलरेडी पूरा हो रहा है ना, और एग्जाम है. जी सर हो गया पूरा. हाँ ऑनलाइन ही एग्जाम होंगे हमारे लिए. हम जो 3 दिन जा रहे थे, पूरा दिन हमको कॉलेज में जाना है 1 तारीख से, मंडे टू सैटरडे. और बाकी के लोग भी पूरे रहेंगे, मतलब अभी कुछ लोग ऑफिस के भी कुछ लोग आते हैं, कुछ लोग नहीं आते, ऐसा है ना. केमिस्ट्री नॉलेज टेस्ट पेपर्स कॉलेज में है, मैंने टेस्ट लिया है. आपके 3 बच्चियां हैं जिसको सेम नंबर है, वो तीनों को मैंने ये किया है. अब नाम तो मुझे मालूम नहीं, पेपर कॉलेज में है केमिस्ट्री नॉलेज टेस्ट के. आपका नाम क्या है बोलिए, जिनको मार्क्स मतलब रिजल्ट चाहिए था. मैं देखूंगा आज कॉलेज में जाके, कॉलेज में है चेक करके, मैंने कॉलेज में रखा है पेपर्स. अभी फर्स्ट ईयर के आधे पेपर चेक हो गए, तो एक ही पेज पे फर्स्ट ईयर का रिजल्ट और सेकंड ईयर का रिजल्ट लगाना है. टेस्ट के नंबर तो नहीं बोलेंगे हम, खाली जो लिस्ट है डिस्प्ले करेंगे, 3 पहले टॉप 3 के, फर्स्ट ईयर के 2 या 3 और सेकंड ईयर के 2 या 3, एक ही पेज पे है. इसलिए सेकंड ईयर का हो गया है, बन गया है रिजल्ट, और फर्स्ट ईयर का कुछ होना है. पेपर कॉलेज में रह गए तो मैं 2-3 दिन से कॉलेज ही नहीं गया, मतलब मेरा नहीं था. आज से कॉलेज है मेरा, आज देखूंगा मैं जाके कॉलेज में, 3 दिन ही कॉलेज जाना है हम लोगों.
ठीक है, वी विल स्टॉप हियर. हेलो सर.